टाइम के बाद मुझे ये मिला है कॉलपटुक। ये दवाई का काम भी करता है और इसे खाया भी जाता है, खा भी सकते हैं। जैसे इसकी सब्ज़ी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है, मेरे को बहुत अच्छी लगती है। देखिए रहा, ये मैंने खा लिया इसको। ये मिट्टी के अंदर ऐसे कर आप ना इसे धुल करके नमक के साथ ऐसे भी खा सकते हो, कच्चा कच्चा भी बहुत टेस्टी होता है। मैंने तो बहुत खाया है बचपन में।